सोचो तुम किसी बॉडी बिल्डर को बोलो, सर मैंने सुना आपने मैगी खा के बॉडी बनाई है। क्या खा के बनाई है? मैगी। मिल गया जवाब। खैर अपने पैर हिलाना बंद करो और शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। पंप देख रहे हो किससे आया है? वायग्रा से। बिकॉज मैं कभी कभी यूज करता हूँ वायग्रा एज अ प्री वर्कआउट। तभी तो ये अकेला जिम करता है, लड़कियां छोड़ो लड़के भी नहीं आते। क्या भरोसा कब सूर्य नमस्कार हो जाए। कभी कभी होता होगा आपके साथ, सडनली बैठ जाता है सेक्स से पहले या मास्टरबेशन से पहले। व्हाट यू रियली नीड इज कॉफी। इसके फंडामेंटली उल्टे चल रहे हैं। सेक्स से पहले कॉफी और वर्कआउट से पहले वायग्रा। अबे सर पे डंबल गिर गया था क्या? और मास्टरबेशन से पहले कॉफी कौन पीता है? हिलाने को भी वर्कआउट बना रखा है। प्रोटीन में पोस्ट वर्कआउट में मिलाते हैं दारू। थोड़ा मैं डालूंगा प्रोटीन,